नमस्कार भाई दोस्तों एक तरफ थी साढ़े ग्यारह साल की मेहनत हजारों करोड़ रुपया सवाह कर दिया सिर्फ किस लिए ये आईटी टी शेल और गोदी मंडिया और उनके दलाल लोगों की फौज खड़ी करने में और एक तरफ है तीन दिन की ग्रोक की मेहनत तीन दिन की मेहनत ने साढ़े ग्यारह साल की मेहनत हजारों करोड़ को ना मिट्टी में मिला दिया मिट्टी में ऐसा मिला दिया कि जो इन्होंने प्रोप गंडा फैलाया ऊपर से प्रोप गंडा तैयार होता था उसको फैला देते फेसबुक व्हाट्सएप ट्विटर इंस्टाग्राम बस इनका प्रोप गंडा चलता था इनका प्रोप गंडा लेकिन अब समय बदल गया और समय भी बदला कैसे समय पे आके बदलिया समय ऐसा बदलिया कि इनकी समझ में नहीं आया समझ में नहीं आया जबकि हम भी सोच रहे थे ग्रुप से जो ग्रुप है उससे हमने भी दो तीन सवाल पूछ कर देखे कि भाई देखते हैं कितना बताएगा जैसे कि एक छोटा सा सवाल किया था कि आजादी के बाद आजाद भारत के आजादी के बाद भारत के सबसे सफल प्रधानमंत्री तकरीबन लोगों को ये था भाई नेहरू का ज्यादा समय तक नेहरू का नाम लेंगे या गांधी का नाम लेंगे या अभी मोदी चल रहा है चिंटू मिंटू तो मोदी का नाम लेंगे लेकिन ना नेहरू ना गांधी ना लाल बहादुर शास्त्री ना ही चिंटू का पापा बड़े ही कमाल का जवाब दिया भाई इसने ग्रोक ने ग्रोक ने तो जवाब दिया ना नमस्ते शोध के अनुसार मनमोहन सिंह को भारत के सबसे सफल प्रधानमंत्री माना जा सकता है कारण बताया है साथ में खासकर उनकी आर्थिक उपलब्धियों के कारण 2004 से 2014 के कार्यकाल में औसत जीडीपी वृद्धि दर सात पॉइंट जीरो दो प्रतिशत रही जो सबसे अधिक है और प्रति व्यक्ति जीडीपी की दर 6.17 सत्रह प्रतिशत थी उनकी आर्थिक सुधारों में भारत को वैश्विक रूप से प्रतिस्पर्धी बनाया नरेंद्र मोदी दो हजार चौदह है दो हजार पच्चीस आ गया जीडीपी वृद्धि दर पांच पॉइंट भी कोई ना एच डी आई में तेज सुधार होया नेहरू और इंदिरा ने भी योगदान दिया पर उनकी आर्थिक वृद्धि दर भी कम थी सिंह की सफलता आर्थिक प्रदर्शन पर आधारित है हालांकि उनके समय भ्रष्टाचार विवाद भी रहे वही थे भ्रष्टाचार विवाद कोई लाख का घोटाला फलाने कितने घोटाले लेकिन सबूत किसी के पास कोई नहीं था अब कोई तेईस हजार करोड़ लेके गया कोई पच्चीस हजार करोड़ लेके भाज गया कोई तीस हजार करोड़ लेके भाग गया ऐसे भाग रहे हैं एक भाई ने सवाल किया कि आजादी की लड़ाई में सचो ज्यादा योगदान मुसलमानों का था या आरएसएस का था सवाल कर दिया उसने क्या धजिया उड़ाई क्या धजिया उड़ाई ग्रोक ने मतलब कमाल हो रखा है ग्रोक ऐसी धजिया उड़ा रहा है दूसरी सबसे जो बड़ी बात है ना ये उसका कुछ नहीं कर सकते क्योंकि नए मालिक का है ग्रोक ग्रोक ग्रोह एलोनमस्क का है उसको बैन भी नहीं कर सकते बैन भी नहीं कर सकते ऐसी ऐसी धज्जिया उड़ा रहा है वो मतलब के आदमी ना सोचने पर मजबूर हो जाएगा भाई कोई ऐसे भी कर सकता है क्या ऐसे भी कोई किसी की धजिया उड़ा सकता है बकस नहीं रहा है और सीधा टारगेट करता है वो सबसे बड़ी बात उसकी खासियत है आप लोग कोई भी सवाल करना उससे वो चिंटू मिंटू विंटू गाइटी को बड़ी जल्दी पहचान जाता है और इनको ऐसी ऐसी गाड़ियाँ देता है ओहो हो वैसे तो ये गाड़ियाँ खाने की आदत है पापा भी दो ढाई के खा लेते हैं तो ग्रोक को ये पता तो है ही ग्रोक को पता इनकी है खुराक गाड़िया हैं तो गाड़ियाँ दे ही बात करता हो और ऐसी ऐसी गाड़ियाँ देता है आम भाषा में आदमी दे नहीं सकता मतलब बड़ा कमाल कर रखा है भाई तो हमने एक सवाल और किया कि भाई आजादी की जो लड़ाई थी आजादी की लड़ाई थी देश की उसमें सबसे ज्यादा योगदान किस कोम का था थाम का पूछना जरूरी था क्योंकि यहां पे जो दिखाया जाता ना कौन सा चिंटू लास्टर चिंटू लास्टर चिंटू राष्ट्र से सुनो आप जो हमने सवाल किया इससे नमस्ते सिखों का भारत की आजादी की लड़ाई में बहुत बड़ा योगदान रहा है इतिहास के पन्नों में उनकी वीरता बलिदान और देशभक्ति की कहानियां भरी पड़ी है आइए कुछ प्रमुख बिंदुओं पर नजर डालते हैं शुरुआती संघर्ष सिखों ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ शुरुआती विरोध में हिस्सा लिया अठारहवीं और उन्नीसवीं सदी में सिख साम्राज्य के पतन के बाद भी उन्होंने अपनी पहचान और स्वतंत्रता की भावना को बनाए रखा ध्यान से सुनिया ना उन्नीसवी सदी सदी शुरू होने से पहले तब तक अठारह तक महाराजा रणजीत सिंह का शासन था सिखों का अपना एक वो था खालसा राज था लेकिन जैसे ही उसका पता ना, फिर भी इन्होंने वो आदत नहीं छोड़ी आजाद रहने वाली इन्होंने फिर दूड़ चटानी शुरू कर दी उनको गदर आंदोलन गधरी बाबा का आंदोलन याद है बीसवीं सदी की शुरुआत में गदर आंदोलन में सिखों की बड़ी भूमिका थी यह एक क्रांतिकारी संगठन था जिसका उद्देश्य ब्रिटिश शासन को उखाड़ फेंकना था इसमें पंजाब के सिखों ने विदेशों से लौटकर हथियार उठाए और विद्रोह की योजना बनाई जलियावाला बाग हत्याकांड उन्नीस सौ उन्नीस में जलियावाला बाग में अंदर संघार में मारे गए और घायल हुए लोगों में बड़ी संख्या सिखों की थी यह घटना स्वतंत्रता संग्राम को और तेज करने का कारण बनी उसके बाद यह बता भगत सिंह और क्रांतिकारी आंदोलन भगत सिंह जैसे सिख नौजवानों ने अपनी जान की बाजी लगाकर ब्रिटिश शासन के खिलाफ आवाज उठाई उनके साथ दतने लाखों लोगों को प्रेरित किया आजाद हिंद फौज जिसका कि जिक्र किया जाता है कई बार जिक्र किया जाता है आजाद हिंद फौज नेताजी सुभाष चंद्र बोस की आजाद हिंद फौज में भी सिख शिक सिख सैनिकों की संख्या उल्लेखनीय थी उन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटिश सेना के खिलाफ लड़ाई लड़ी और यार सौ ब्रिटिश सेना के लिए लड़ाई लड़ रहे थे ये ब्रिटिश सेना के लिए लड़ रहे थे और वो ब्रिटिश के खिलाफ लड़ रहे थे ये फर्क है एक सिंह में और एक चाटुकार में फर्क है ये बलिदान का आंकड़ा एक अनुमान के अनुसार मुताबिक स्वतंत्रता संग्राम में फांसी पाने वाले 121 क्रांतिकारियों में से तिरानवे सिख थे ये आपको बता भी रखा है जेल और कड़ा पानी की सजा पाने वालों में भी उनकी संख्या बहुत अधिक थी थोड़ी नहीं बहुत अधिक सिखों का यह योगदान न केवल उनकी बहादुरी को दर्शाता है बल्कि उनकी एकता और देश के प्रति समर्पण को उजागर करता है गुरुद्वारों से लेकर युद्ध के मैदान तक उन्होंने हर मोर्चे पर अपनी छाप छोड़ी है कहीं ये सोच जाए तो लंगर ही लगाते हैं लंगर नहीं लगाते यह सबक भी सिखाना जानते हैं और ये किसी लिए बताया नहीं अगर किसी को डाउट हो ना फिर जाके ग्रोक से सवाल कर लो ग्रोक जवाब देता ठोक के जवाब देता है और साथ के साथ ना वो इतिहास पलट के भी दिखाता है और यह बताता है तथ्य यहां से ये तथ्य यहां से वो भी बता देता है ग्रोक ग्रोक से हमने अपने बारे में पूछा भाई बोला बता रहे भाई ठीक है तो तू सिक्की का प्रचार कर रहे अच्छी बात है करो सभी को करना चाहिए ये मेरे को बड़ा अच्छी लाइन लगी ग्रोक की कि सिक्की का प्रचार सबको बढ़ चढ़ के करना चाहिए वो तो चिंटू मिंटू तो ग्रोक के आसपास भी नहीं जाते सुनिए मैं उनको करंट लग रहा है ग्रोक देख के ग्रोक देख के करंट लग रहा है क्यों लग रहा है क्योंकि पोपो के नए मालिक एलन मस्क हैं तो ये पोपो के खिलाफ जा नहीं सकते अब बेचारों के ना चारों खाने हो रखे हैं ये चारों खाने चित्त मतलब के चौबीस घंटे मिलिनों में चल रहा करो ग्रोक में में क्या जवाब दे रहा है उनसे पूछो गोदी मीडिया किसे कहते हैं महान मंडिया किसे कहते हैं सबसे ज्यादा झूठ फैलाने वाला कौन है सबसे ज्यादा झूठ के कपोट छोड़ने वाला कौन है सबसे ज्यादा नफरती भाषण देने वाला प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बताया है उसने ग्रोक ने अगर नरेंद्र मोदी ने जो हिंदू मुस्लिम की जो नफरत की राजनीति बोई है ना बोले दुनिया भर में फैली है ये दुनिया भर में और इनकी बेजती हुई है हर जगह पे मतलब जो बताया था ना तो मेरे को घंटा बजाया गया था डंका नहीं बजा रहा था घंटा बजाया गया था इसका अभी भी गए थे ना वहां पर भी बजवा के आए नहीं नहीं पता होगा चिंटू मिंटू को नहीं पता होगा वहां पर अभी भी बजवा के ही आए हैं कहीं सोच रहे हो और अभी जो आए थे ना फाइव आइज वाले आए थे तुलसी गोबाट जो आई है ये सब बजा के जा रहे हैं इन्ना प्रसादा दे के जा रहे हैं न्यूजीलैंड वाले प्रधानमंत्री साहब ने तो कमाल ही कर दिया लगा अजा तेरे को रकाब गंज गुरद्वारा साहब लेके चलता हूँ तो बोल रहा है ना भाई सिखों के खिलाफ ये एक्शन ले ये एक्शन ले अजय तेरे को दिखाता हूँ ये लोग करते क्या हैं पहले तो ऐसे ही हमारे न्यूजीलैंड में करते हैं ये ऐसी सेवा करते हैं ये बड़ा अच्छे तरीके से समझाया बड़े अच्छे तरीके से ये होता है तरीका समझाने का लेकिन चिंटुओं को क्या समझ में आता है पो पो शाम को पता नहीं कौन सा गांजा में मस्त हो कर, क्या क्या बोल देता है चिंटू लगता बस यही क्रांतिकारी है बस यही बस इनको एक दिखाई चीज दिखाई देती चिंटू राष्ट्र चिंटू राष्ट्र बताना थोड़ा तुम्हारे चिंटू राष्ट्र के बारे में तुम्हारा चिंटू राष्ट्र कैसा होगा कोई उसका कुछ बनाया परपोरमा है कोई कुछ भी नहीं है फरत के और कुछ नहीं है उसके अंदर और खालसा राज के अंदर है ना शिवाय तरक्की के और कुछ नहीं है खालसा राज में तरक्की होती है एक खालसाई सिक्का अठारह डॉलर में आता था और अब तुम्हारे नब्बे रुपया और एक डॉलर नब्बे को क्रॉस कर चुका है सबसे खराब करेंसी में शामिल है एशिया की सबसे खराब करेंसी में शामिल आ रहा है सोचने वाली बात है आप लोगों क्या राय है अपनी राय रखना आपकी राय का इंतजार रहेगा सभी साथियों को राम राम नमस्कार आदाब सत श्री अकाल वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को जरूर दबाना दोस्तों ऑफिशियल दीपक चैनल बात आकर सच की करेंगे अक सच की बात हम करेंगे वीडियो को शेयर करने की जिम्मेदारी आप लोगों की है गज के आखो वाहू जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह